हर हर महादेव, जय श्री महाकाल। मैं हूँ तेजबल यादव, आपका भाई, आपका बेटा। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपके भी सिटी और गांव में मुखिया या परिषद का चुनाव हो रहा है तो आप एक ऐसे लीडर का चुनाव करिए मेरे भाई, जो अगर आप 2 बजे रात में फ़ोन करें तो आपके घर दौड़ा चला आए, या किसी हॉस्पिटल में या किसी अन्य चीज़ों की ज़रूरत हो तो बिना हिचकिचाए वो आपकी मदद कर सके। तो आप एक ऐसे लीडर की चुनाव करिए मेरे भाई, जो आपके हर एक दुख और दर्द को समझ सके और आपके गांव का हमेशा विकास करे। हो सकता है वो पहले अगर अन्य वाला जो पहले से सही हो तो फिर उसी को वोट दीजिए, और नया अन्यथा अगर चेंज करने की ज़रूरत है तो चेंज करिए। हर हर महादेव। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। क्या करना है।